ब्लॉग। आज हम जा रहे हैं शाइन हमारे कॉलेज के फ्रेंड्स के साथ। हमारा एक इको टूरिज्म का विजिट है जो टीचर्स नहीं लेके जा रहे, हम खुद से जा रहे हैं विद फ्रेंड्स। ये अंजलि है, ये स्वराली, ये दीपश्री और संजना। ये अंजलि है, ये भी, ये हमारे बॉयज हैं। तो अभी हम ट्रेन का वेट कर रहे हैं यहाँ पे। इफ अगर हमें ट्रेन जल्दी मिल गई तो हम जल्दी पहुँच जाएंगे, नहीं मिले तो कुछ बोल रहे हैं। ट्रेन आई एंड सॉरी बट हम चढ़ नहीं पाए। हमारे दोस्त गए, हम तीनों ही बाकी है। ये देखो, ये बंदा भी, हम तीन ही बचे, बाकी सब चढ़ गए। तो हाँ ना, क्या है, हमेशा का है हमारा। हमारा टिकड़ी ऐसा ही है। हमें भी ट्रेन मिल गई है गाइस। हाँ गाइस, बट हमें थोड़ी खाली ट्रेन मिली है। मेरे साथ आएगा जिसके हम चढ़े नहीं ना इसलिए, ना तो ये भी चढ़ जाता चुपचाप से। कुछ नहीं और खाली हम फाइनली साइंस स्टेशन पहुंच चुके हैं। अभी हम जाएंगे हमारे लोकेशन पर स्टेशन। अभी हम रास्ता ढूंढ रहे हैं कि हमें कहाँ से जाना है। ठिकाना है, रास्ता पता नहीं है। बाकी लोग आगे आगे चले गए। देखो आगे भी ब्लॉग्स भी बन रहे हैं। ब्लॉग्स में स्नैप्स निकाल रहे होंगे या फिर फोटोज लेते होंगे या फिर कुछ ना कुछ चलता होगा। अब देखो वो दो बोल रहे थे कि आगे से रास्ते हैं, अभी आ गए। देखो वो ये देखो निकाल रही है, ब्लॉग ही निकाल रही है। फाइनली हम साइन पॉइंट पर पहुंच चुके हैं। फाइनली हम ऊपर आ चुके हैं। हमने अपनी आईडी कार्ड भी डाल ली है। सब वेट कर रहे हैं। क्या बोल रहे हो? मेरा भी झूठ गाइस, झूठ पे झूठ। अभी हम ऊपर चलते हैं और टॉप पे। यहाँ पर इंफॉर्मेशन लिखी है साइड पॉइंट से रिलेटेड। अभी हम ऊपर जाने वाले हैं टॉप पर। चलो चलते हैं। हम धीरे धीरे करेंगे तब तक पहुँच पाएंगे ना। बहुत ही अच्छा व्यू आता है ऊपर से भी, तभी भी आपको दिखाएंगे हम लोग। वो वाला व्यू भी आपको एक बार दिखाएंगे, ठीक है? तो फाइनली गाइस हम अभी टॉप पर पहुंच चुके हैं, किला पर। एंड मेरे यही दो फ्रेंड्स आए हैं मेरे साथ, अंजलि, स्वराली। बाकी सब नीचे थक गए क्योंकि हम भाग भाग कर आ रहे थे। रनिंग रेस लगाया हमने। देखो चल रहे हैं, 3 जन आ रहे हैं। वो 3 आ रहे हैं अभी। देखिए आप किला देखिए। अभी हम और भी टॉप पर जाएंगे और वहाँ का भी व्यू आपको दिखाएंगे। बहुत ही स्वीट है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर नेचर से रिलेटेड है। कोई भी नहीं है। और हम लोग जब फर्स्ट टाइम आए थे तो यहाँ पर इवनिंग व्यू था एंड वो बहुत ही बेस्ट था। यहाँ पर एक किला है, मेरी शायद ये घर था एक। देखिए तो वो बैठा है, उसका काम ना ऑन प्रोसेसिंग रोड। देख लीजिए, बहुत लोगों ने अपने स्टोरीज के भी नाम लिखे हैं, लव स्टोरीज एंड ऑल। ये देखो ये भी जा रही है अपना नाम लिखने। किसका लिखेगी? हम ऊपर नहीं जा पाए क्योंकि उन्होंने हमको बोल दिया कि हम 9:30 को बंद कर देते हैं, ऊपर जाने नहीं देते हैं। बट मैं जब आई थी 4:30 को समथिंग कुछ तो टाइमिंग हो रहा था, तब मुझे तो अलाउड किया था ऊपर जाने के लिए। पता नहीं अभी उन्होंने बोल दिया कि ऊपर जाने नहीं देते हैं। उन्होंने कहा कि गार्डन है नीचे जाके वहाँ घूमो। तो अभी वहाँ देखते हैं हम क्या है क्या नहीं। सो सॉरी, ऊपर का व्यू हम आपको नहीं दिखा पाए। यहीं से दिखा देती हूँ। बहुत ही पुराना है किला, शायद इस वजह से वो मना कर रहे हैं या फिर क्या पता नहीं, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं है शायद इसलिए। क्या कोई बात नहीं, होगा उनका भी सब रूल्स एंड रेगुलेशन क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ओल्ड है। मे बी यहाँ पे कपल्स आते हैं तो वो भी इस वजह से मना कर देते होंगे। जियोटैग नहीं हो जाए इसलिए। हाँ बट ठीक है, उनका भी कहना ठीक है, उनके भी कुछ रूल्स और रेगुलेशन होते हैं। देखो इनको, देखो जियोटैक्स ले रहे हैं, पूछा तक नहीं। गाइस रिकॉर्डिंग में देखो, रिकॉर्डिंग में ये बहुत ना अलग दीदी है, तो ये रिकॉर्डिंग में इनको देखो, बोला मैंने है। बोला है देखो। नहीं बोला नहीं बोला ना। मेरे फॉलोअर्स मेरे को बोलेंगे नहीं बोला ना। तो गाइस इनका भी फोटो शूट हो रहा है। हम लोग ऊपर गए थे तब हमारे साथ कोई नहीं आया, सोच लो। देखो फिक्र बस, रुको आप। ऐसे बोल रही है। A few moments later.
दूसरे हमारे लोकेशन पे जा रहे हैं। कहाँ है तो वो? गए हैं हम कहाँ है? महाराष्ट्र पार्क, महाराष्ट्र पार्क। महाराष्ट्र पार्क। जय महाराष्ट्र। जय महाराष्ट्र। बहुत ज़्यादा थक चुके हैं यार, समझ ही नहीं रहा है क्या करें। कुछ खाने के लिए सोच रहे हैं, वो भी मन नहीं कर रहा है, और ये सोच के रुक जा रहे हैं क्योंकि यहाँ का टेस्ट कैसा होगा, क्या होगा, कुछ आइडिया नहीं है। हेलो गाइस, मैं आज स्टार्ट कर रही हूँ व्लॉग बिकॉज ऑफ जो व्लॉगर है वो खा रही है। हम लोग को पता है रीजनेबल 10 रुपये में मिला ये पेटीज, 10 रुपये मिला समोसा, और वहाँ पर दिखा रहे होंगे ये 10 रुपए का ये जूस भी मिल रहा है। ठीक है, खाने भर का तो ठीक ही है, बहुत अच्छा है। हमने अभी जूस नहीं ट्राई किया, बाद में करते हैं। हम 10 रुपये वाला गन्ने का जूस पी रहे हैं, जो अच्छा है वो भी। 1 बजे तक बोल दूँ क्या? Cheers. मेरे दिखते तो नहीं cheers. हम आ गए हमारे लोकेशन पे, दूसरे लोकेशन पर। फाइनली हम यहाँ पर पहुँच गए। हमारे आगे दोस्त तो इसी चक्कर में चले गए क्योंकि उनको लग रहा था कि बहुत दूर है, हमें लोकेशन मिल ही नहीं रहा था। कभी यहाँ तो कभी यहाँ। कभी भी आप लोग आओगे ना तो रिक्वेस्ट है कि पहले अपना लोकेशन देख लो, कैसे जाना है, क्या करना है, वो सब चीज़ें देख लो। ये ना उन्होंने बोला कि बैठने के लिए नहीं है, मतलब आप यहाँ पर आप बैठ नहीं सकते। एंड सेकेंड थिंग, यहाँ पर सांप का और अजगर एंड ऑल का बहुत ही स्कैरी है उन्होंने कहा है, और बहुत ही नेचर से रिलेटेड बहुत ही अच्छा प्लेस है। लिटरली आई लव इट। मुझे तो स्टार्टिंग में ही बहुत ही अच्छा लग रहा है। आपको हम लोग एक एक करके व्यूज़ दिखाएंगे, ठीक है? व्यू जैसा है यहाँ का। अगर आपको कोई नेचर से रिलेटेड प्रोजेक्ट है, कोई फील्ड विजिट है, तो आप यहाँ पर कर सकते। चाय पत्ती दिखाती हूँ, देखो देखो, नहीं सारे प्लांट्स है। वाओ, हाँ अच्छा है। सजेस्ट करूँगी, आप लोग आइएगा ज़रूर। और वो देखो वहाँ दिख रहा है कुछ, क्या है नाम उसका रितेश? अभी ठीक है, मैं करने के लिए। और हमारे थोड़े डॉगिश भाई लोग सोए हैं यहाँ पे। एक ये भी है। देखिए कितने अच्छे अच्छे भाई, एकदम नेचर वाली फीलिंग, एकदम गांव जैसा मुझे लग रहा है। साइलेंटली सुनोगे ना तो वहाँ पर यहाँ पे बहुत सारे प्लेसेस हैं, मतलब सब ग्रीनरी से रिलेटेड है, बर्ड से रिलेटेड है, एंड कोई मेडिसिन का भी प्लांट्स हैं यहाँ पे। मैं दिखाती हूँ। दोस्त भी हमको मिल गए साइड पे बोलो। यहाँ बैठे मना बैठे चुके हैं, बट ये बॉयज़ की फ़ोटो शूटिंग ख़त्म ही नहीं हो रही है। देखेंगे, देखो चल रहा है इनका। लोग ध्यान से सुनोगे ना तो यहाँ पर बहुत ही आराम से, मतलब सिर्फ पक्षियों की आवाज़ आ रही है। वहाँ पर बच्चे आए हैं देखो स्कूल के लिए विजिट करने। हेलो, हम आए हैं यहाँ पर साइन में महाराष्ट्र पार्क। ये बहुत ही अच्छा पार्क है जो साइन में लोकेटेड है, एंड आप अगर लोकेशन अच्छे से डाल के आओगे तो बहुत ही जल्दी पहुँच जाओगे। और ये एकदम नेचर से रिलेटेड है सब कुछ। यहाँ पे छोटे से फ्लावर से लेके ट्रीज से एंड ग्रास एंड ऑल थिंग है, और ये हमें विलेज का वाइब देता है, आप देख सकते हैं।
प्लांट्स को भी बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं, मतलब जैसे कि उनको पानी एंड ऑल देते ही हैं। आप अभी यहाँ पर मैं आपको सनफ्लावर दिखा, कॉलेज वाले भी स्टूडेंट्स भी विजिट करने के लिए आते हैं एंड इट्स बेस्ट प्लेस एवर। बर्ड्स में हमारे बटरफ्लाइज आते हैं जो बहुत ही कलरफुल, इसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे बोर्ड पर आप देख सकते हैं। ये महाराष्ट्र नेचुरल आर्ट सोसाइटी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स ऑफ बटरफ्लाइज। और भी बटरफ्लाइज के बारे में आगे लिखा है। Wait to learn about that. Adult butterfly too. Butterfly garden है, लेकिन यहाँ लिखा भी है इंटरेस्टिंग, कर लीजिएगा। बटरफ्लाइज के लिए लगता है बनाया। मोस्ट ऑफ द डार्क नाइट, इसमें यहाँ पे बटरफ्लाई तितलियाँ। आप लोग को पता है हम भी एक बटरफ्लाई की तरह ही हैं, हम भी उनकी तरह ही कलरफुल हैं एंड बेस्ट है। उनके बारे में हम थोड़ी बातें करेंगे खुद से रिलेटेड। एंड स्पिरिचुअल ग्रोथ हमारे स्पिरिचुअल से रिलेटेड है, यूनिवर्स से रिलेटेड है। यहाँ पर रात को पानी दे रहे हैं ना, हम भी एक बटरफ्लाई की तरह हैं। यस, वी आर ऑल्सो लाइक अ बटरफ्लाई। हम भी एक तितली की तरह हैं, हमें भी कोई पिंजरे में बंद नहीं रख सकता, ना हम बंद होने के लिए पैदा हुए हैं। हम खुद के पैरों पे खड़े होंगे, खुद के लिए जिएंगे, खुद के लिए कुछ करेंगे। एंड सेकेंड थिंग, हम भी तितलियाँ कैसी कलरफुल में होती है, ब्लैक, येलो, ब्लैक एंड वाइट, ब्लू, अलग अलग कलर्स की। वैसे हमारी भी जीवन में बहुत अलग अलग कलर्स के लोग आते हैं, अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं। तो हम सब चीज़ को फेस करना चाहिए और हमें आगे बढ़ना चाहिए। हम भी बटरफ्लाइज की तरह हैं, हम भी, हमारी लाइफ बहुत अच्छी, इसे और अच्छा बनाना चाहिए। तो लीव लाइक अ बटरफ्लाई, नॉट अ पैरोट। राशि वाइज यहाँ पर उन्होंने स्टोन को ऐसे एक एक जगह रखा है, हम आपको वो भी चीज़ दिखाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कमल है, इट मीन्स लोटस। देखिए इतने ब्यूटीफुल तरीके से पूरा डेकोरेट किया है, ऐसा फील हो रहा है। वाओ, वेरी नाइस। यहाँ पर डेंजरस भी है उतना, स्नेक एंड ऑल का। मे बी यहाँ पर स्नेक आते होंगे, मे बी नहीं, यहाँ पर स्नेक आते ही होंगे क्योंकि एक जंगल जैसा है, समझ लो। अगर आप और भी अंदर गए तो आप खो जाओगे। आई थॉट सो, क्योंकि इतने भी यहाँ पर वर्कर्स नहीं है कि काम करते हैं। कहीं कहीं कोई पानी दे रहा है, कहीं कहीं आप मेरे पीछे दिखेंगे तो एक अंकल है, तो वो वाटर दे रहे हैं ग्लास को। एंड इसको यहाँ पर इतना है कि सेवा किया जा रहा है, जितना उनसे हो रहा है वो लोग उतना कर रहे हैं। ये कीड़े मकोड़े को खाई लेते हैं, प्लांट्स एंड ट्रीज को आपको भी बताते हैं। तो बेस्ट टू सी एंड बेस्ट टू विजिट। बहुत ही अच्छा प्लेस है, आप लोग भी विजिट कर सकते हैं। फाइनली हम अभी जा रहे हैं हम घर पर। घर जा रहे हैं, हो गया हमारा यहाँ का पूरा विजिट अच्छे तरीके से। हमारे आगे तो चले गए क्योंकि वो सुबह से आए थे, वो कॉलेज से आए थे, वो थक गए थे, सब मिलते हैं हम नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।